एक नस्ल थी जो एक एक करके चले गए इन लोग। देखिए वो अपनी जगह है, लेकिन वो हमेशा याद तो शायर की हैसियत से ही रहेंगे। और उनकी हिस्सा बना दिया गजल का। और बड़े खूबसूरत शेर उन्होंने इस रिश्ते पे और इस तो उनका जो शायरी है वो रहेगी, और शायर की हैसियत से लोग उनको लेकर आपका जो अनुभव रहा है। अब क्या कहें साहब, ये सारे अल्फाज जो ऐसे मौके पे इस्तेमाल होते हैं वो इतनी बार हुए हैं और इतनी लापरवाही से लोगों ने किए हैं कि उनके माने बड़े कम हो गए हैं। लेकिन हकीकत ये है कि आज बड़ा नुकसान हुआ है शायरी का, उर्दू का, हिंदुस्तान की तहजीब का। वो एक अहम सुतून था जो गिरा। और ये जो नस्ल धीरे धीरे जा रही है, राहत साहब, निज़ाम फाजली, फिर अब मुनव्वर साहब, ये इसकी तलाफी तो मुझे नहीं लगता कि हो पाएगी। और बहुत अफसोस हुआ उनके तवाहीन जो हैं, उनके फैमिली के रिश्तेदार दोस्त सब, उन्हें तहे दिल से मैं ताज़ियत पेश करता हूँ। और याद आएंगे वो, और उनकी कमी हमेशा रहेगी। जावेद साहब, आप तमाम मुशायरों में और तमाम जगहों पे मुनव्वर राना साहब के साथ रहा करते थे, कितनी उनकी कमी जो है अब खला यही मैंने अभी यही अर्ज किया, यही कह रहा कि एक नस्ल थी जो एक एक करके चले गए इन लोग। और ये जो खला है ये अभी पूर्ण करना किसी के लिए मुमकिन नहीं होगा। बारह यही है, जो आता है वो जाता है, क्या करें। जावेद साहब, मुनव्वर साहब एक ऐसी शख्सियत है जो बेबाक होते थे और तमाम कौम के हालात पर या मौजूदा मसाइल पर। देखिए वो अपनी जगह है, लेकिन वो हमेशा याद तो शायर की हैसियत से ही रहेंगे। और उनकी शायरी बड़ी मुनफरिद और बड़ी अलग थी, कुछ अजीब। जैसे माँ का सिंबल गज़ल में तो पहले तो कभी नहीं होता था। ये दो एक शायर थे जिन्होंने इस तरह से उसे इस्तेमाल किया और एक समझिए उसको हिस्सा बना दिया गज़ल का। और बड़े खूबसूरत शेर उन्होंने इस रिश्ते पे और इस जज्बे पे कहे जो पहले नहीं होते थे। तो उनका जो शायरी है वो रहेगी, और शायर की हैसियत से लोग उन्हें जानेंगे हमेशा। और एक अपना अंदाज था उनका लिखने का। अच्छी शायरी करना मुश्किल काम है, लेकिन उससे ज़्यादा मुश्किल है अपनी शायरी करना, कि आप सुने तो आपको मालूम हो कि किस शायर की है। तो मैं पूरे एतमाद से कह सकता हूँ कि मुनव्वर साहब का अपना एक रंग था, और उनके शेर पे उनकी अपनी छाप होती थी। जावेद साहब को मौका दो, आइए भाई साइड हट जाए। निकल जाने दीजिए, बाहर से निकल जाने दीजिए। अरे पीछे पीछे पैर बढ़ाओ यार, पकड़ो भैया।